इंडिया के 3 ऐसे फेमस कार्स जिसको आपने ले लिया तो आपको किसी पॉलिटिशियन या क्रिमिनल से कम नहीं माना जाएगा। और लास्ट वाले कार को गलती से भी मिस मत कर देना, क्योंकि उसको तो रोड का किंग भी बोला जाता है। और वादा करो मुझसे कि आपकी ड्रीम कार जैसे ही आए आप चैनल को सब्सक्राइब कर दोगे। खैर नंबर 3 पे आती है टाटा सफारी। देखो नई वाली सफारी नो डाउट बहुत ही अच्छी है, मगर पुरानी वाली सफारी का गैंगस्टर लुक्स भाई साहब, जब आप इसको ड्राइव करोगे ना तो आप किसी गुंडे से कम नहीं लगोगे। नंबर 2 पे आती है महिंद्रा स्कॉर्पियो। इसके गैंगस्टर लुक्स पे तो लोग मरते हैं। इस कार के बारे में बस इतना ही कहूंगा, ऐसी कोई कार नहीं होगी जो इसको टक्कर दे पाए। खैर नंबर 1 से पहले अगर आप बजरंगबली के सच्चे भक्त हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अभी करें और कमेंट में जय श्री राम जरूर लिखें। नंबर 1 पे आती है पॉलिटिशियन लोगों की पहली पसंद टोयोटा फॉर्च्यूनर। बड़े से बड़े विधायक भी इस फॉर्च्यूनर का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि इस कार का दबदबा और रोड पे रुतबा ही कुछ अलग लेवल का है। वैसे फॉर्च्यूनर को रोड का किंग भी बोला जाता है।